الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد یہ بات مقرر عرض کی گئی اور ہمیشہ عرض کی جاتی رہے گی کہ باطن قرآن مجید کا تعلق حضرات محمد و آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام سے ہے۔ اللہ صلی علی محمد و آل محمد مقام تنزیل سے لے کر مقام تأویل تک، نہ ہم مقام تنزیل میں حضرات محمد و آل محمد سے بے نیاز ہو سکتے ہیں نہ مقام تعلیم۔ احکام ظاہریہ کی بات اور ہے، احکام ظاہریہ انہی وجودات مقدسہ، انہی ذوات مقدسہ کے اعمال کی زکوٰۃ ہے جو ہم پہ واجب قرار دے دی گئی، ان کے حسن اخلاق کی زکوٰۃ ہے جس کا نام شریعت ہے۔ اصل شریعت سیرت مصطفیٰ ہے، اصل شریعت سیرت مرتضیٰ ہے، اصل شریعت سیرت معصومین علیہم الصلاۃ والسلام ہے، اللہ کے فرستادہ، اللہ کے نبی، اللہ کے رسول، اللہ کی طرف سے معین اور مقرر شدہ امام اپنے اپنے وقت میں جو کچھ کر جائیں وہی شریعت ہے۔ ان کے عمل سے، ان کا عمل دلیل شریعت ہوتا ہے، دلیل شریعت، دلیل قوانین شرعیہ ان کے اخلاق ہیں، ان کی سیرت ہے، ان کا کردار ہے، ان کا فعل ہے۔ جب کسی فقیہ سے آپ مسئلہ پوچھتے ہیں وہ مسئلہ بتاتا ہے، یہ چیز حرام ہے، یہ چیز واجب ہے، یہ مکروہ ہے، یہ مستحب ہے، جب پوچھتے ہیں اس کی دلیل تو کبھی وہ کہتا ہے قرآن مجید کی یہ آیت ہے، کبھی وہ کہتا ہے رسول اللہ کا یہ عمل ہے، معصوم علیہ السلام کا یہ عمل ہے، حضرت امیر علیہ السلام کا یہ عمل ہے، امام حسن علیہ السلام کا یہ عمل ہے۔ تو ان کا عمل ہے دلیل شریعت، ہمارے حق میں جو پورا نظام شریعت ہے وہ ان کے حسن سیرت کی زکات ہے۔ یہ وہ ہیں کہ جو مقام عصمت پہ فائز ہیں۔ بہرحال خود ان کا اتباع ہمارے لیے اس دنیا میں ایک بڑی آزمائش ہے، اتباع پیروی خود ایک آزمائش ہے، اور سب سے بڑی آزمائش جو اس دور میں ہے، سائل اس وقت نظر نہیں آ رہے ہیں جنہوں نے مسلسل مجھ سے سوال کیا اور جواب کے منتظر رہے، بہرحال وہ سوال اس میں موجود رہا،
दो सवालात हैं, ये दोनों आज इसका जवाब अर्ज कर दूं। एक तो अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर से मुतल्लिक। मुआशरा, सालेह मुआशरा, इस्लामी मुआशरा, इंसानी मुआशरा, बा अखलाक मुआशरा, अकदार से पुर मुआशरा, ये मुआशरा बरकरार रह सकता है एक ही हाल में जबकि उसमें अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर का सिलसिला जारी रहे। वालेकुम सलाम। ये वाज़ेह है और ये दोनों अमर बहुत तल्ख हैं बज़ाहिर, जो हज़रात अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर करते रहते हैं वो तजर्बा रखते हैं। मौलाना तशरीफ़ फरमाएं, इन जैसे हज़रात जो मुजाहिदाना ज़िंदगी बसर करते हैं, खिदमत करते हैं, लोगों को इल्म दीन से, अहकाम दीन से वाकिफ़ कराते हैं, ख़ुद अमल करते हैं, उस पर अमल कराते हैं, इन्हें अमलन अंदाज़ा होता है कि ये किस कदर तल्ख लोगों के लिए होता है। अमर बिल मारूफ व नहीं अनिल मुनकर वाजिब है, वाजिबात में से, बल्कि एक एतबार देखिए, ये ताबीरें मुख्तलिफ मौाक़े पर, ताबीर एक होती है लेकिन सियाक व सबाक से उसकी मानवियत बदल जाती है। हबलुल्लाहिल मतीन, अल्लाह की मजबूत रस्सी, इसकी मिसाल यहाँ भी दी जा सकती है। एक मौके पर हबलुल्लाहिल मतीन से मुराद क़ुरान और अहले बैत, ये दोनों मिलकर हबलुल्लाह को तश्कील देते हैं। दूसरे मकाम पे मैंने अर्ज़ किया कि अत्तवल्ली व तबर्री, यानी तवल्ला और तबर्रा, ये दोनों मिलकर हबलुल्लाह की तश्कील करते हैं। इस वक्त मैं अर्ज़ कर रहा हूँ अम्र बिल मारूफ व नहय अनिल मुनकर, ये दोनों मिलकर हबलुल्लाह की तश्कील करते हैं। तमाम ताबीरात अपनी जगह पूरी मानवियत रखती हैं। अम्र बिल मारूफ यानी अच्छाइयों की तरफ बुलाना, अच्छाइयों का हुक्म देना। नहीं अनिल मुनकर यानी मुनकरात से, बुराइयों से रोकना, नहीं रोकना। अब मैं यहाँ पर यह ज़रूर अर्ज़ करूँगा कि एक तरफ अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर औजब वाजिबात में से, वो दस बड़े फ़ुरू दीन जो हमारे यहाँ हैं उनमें से दो अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर। वाजिबात में से हैं मगर उसके बावजूद कभी कभी यही नहीं अनिल मुनकर और यही अम्र बिल मारूफ एक बड़ी आजमाइश बन जाते हैं। आजमाइश इस एतबार से कि कभी कभी, मुझे ये लफ्ज़ इस्तेमाल करने दीजिए, कभी कभी वाकई फितना खड़ा हो जाता है अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर के नाम से। और उसका सबब ये होता है कि अमर बिल मारूफ करने के लिए वो लोग खड़े हो जाते हैं जिन्हें खुद मालूम नहीं होता कि मारूफ क्या है। नहीं अनिल मुनकर करने के लिए वो लोग खड़े हो जाते हैं जिन्हें खुद खबर नहीं होती कि मुनकर क्या है। बस एक सिपर उन्होंने हाथ में ले लिया खुद नुमाई के लिए या कुछ बेकार मबाश कुछ किया कर, कुछ ना कुछ उन्हें करना है, तो वो खड़े हो गए और उनकी शनाख्त हो गई, उनकी पहचान हो गई, उनका नाम हर जगह लिया जाने लगा, लोग गुफ्तगू करने लगे उनके हवाले से। बस यही उनका मकसद था। परचम उनके हाथ में क्या था? अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर, यानी इस वाजिब इलाही का, इस फरीद इलाही का गोया गलत इस्तेमाल होता है। इसलिए फुकहा ने, उलमा ने, मुहद्दिसीन ने, मुज्तहिदीन ने शराइत बयान की हैं, अपनी तरफ से शर्तें लगाई नहीं हैं, शराइत बयान की हैं। ये बात जहन में रहे
لفظ فتویٰ کے معنی ہے بیان حکم. فتویٰ کے معنی یہ نہیں کہ فقیہ اپنی طرف سے کوئی حکم دیتا ہے، نہیں، فتویٰ یعنی بیان حکم. حکم دراصل اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ہوتا ہے، بیان اس کا ہوتا ہے، اس کو وضاحت کرتے ہیں. ڈکشنری میں بھی جا کے فتویٰ کے معنی دیکھیے گا، تلاش کیجیے گا، تو ڈکشنری کے تمام مندرجات کا خلاصہ ملے گا، فتویٰ یعنی بیان حکم. حکم کس کا ہے؟ صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے علاوہ کسی کا حکم نہیں ہے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کا حکم بیان کرتے تھے. معصومین علیہ السلام اللہ کا حکم بیان کرتے تھے. اللہ نے معصومین علیہ السلام کو وہ مرتبہ دیا تھا کہ ان کا حکم گویا اللہ کا حکم ہوتا تھا، لیکن یہ رتبہ ان کے علاوہ اور کسی کو حاصل نہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر حکم دے دیں تو محمد کا حکم اللہ کا حکم، علی علیہ السلام حکم دے دیں تو علی کا حکم محمد کا حکم ہے، محمد کا حکم اللہ کا حکم صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم صلی اللہ محمد وآلہ محمد. یہ رتبہ معصومین کے علاوہ کسی کو حاصل نہیں ہے. مجتہد، فقیہ، محدث، اس کا رتبہ کیا ہے؟ بیان حکم، فتویٰ دے سکتا ہے. تو بیان حکم میں یہ بیان کیا ہے فقہاء نے شرطیں کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرنے کی پہلی شرط یہی ہے کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرنے والا خود معرفت معروف و منکر رکھتا ہو، اسے معلوم ہو کہ معروف کیا ہے منکر کیا ہے، چیز اس کے لیے متشابہ نہ ہو، وہ خود کسی اشتباہ میں نہ ہو، گمگو کی کیفیت نہ ہو، واضح طور پر معلوم ہو یہ معروف ہے یہ منکر ہے، یہ واجب ہے یہ حرام ہے، یہ مستحب ہے یہ مکروہ ہے، واضح طور پر معلوم ہے یہ نیکی ہے یہ بدی ہے. جب تک واضح طور پر علمی دلائل کی روشنی میں معلوم نہ ہو، لب گشائی نہیں کرنی چاہیے. اگر جہالت کے عالم میں انسان گفتگو کرے گا تو اس سے فتنہ پیدا ہوگا، دین کو نقصان ہوگا، انسانیت کو نقصان ہوگا، انسانی معاشرے کو نقصان ہوگا. اسی لیے معصوم کا ارشاد ہے کہ اگر جاہل لب کشائی نہ کرتا تو امت میں کوئی اختلاف نہ ہوتا. جاہلوں نے ممبر سنبھال لیا، جاہلوں نے مسند سنبھال لیا، جاہلوں نے کرسی قضا پر قبضہ کر لیا، جاہل فیصلے کر رہے ہیں، جاہل دین پھیلا رہے ہیں، نتیجہ یہ ہے کہ دین میں تفرقہ پیدا ہو گیا. پہلی شرط یہ ہے کہ معروف و منکر کا علم ہو، اور صرف یہی کافی نہیں ہے کہ علم ہو، دوسری شرط یہ ہے کہ یہ یقین ہو کہ ہمارے امر بالمعروف کرنے سے جس کو ہم امر بالمعروف کرنا چاہ رہے ہیں وہ ہماری بات قبول کرے گا، ہماری بات ضائع نہیں جائے گی، مؤثر ہوگی، مثمر ثمر ہوگی، نتیجے تک پہنچیں گے ہم. اگر یقین ہے کہ نہیں کوئی صاحب ہیں وہ گناہوں میں مبتلا ہیں یا کوئی واجب چھوڑ رہے ہیں اور میرے کہنے کے باوجود ان پر کوئی اثر نہیں ہوگا، اس وقت میرے اوپر امر بالمعروف واجب نہیں ہے. یہ عمومی مسائل ہیں، خصوصی الگ ہوتی. ہر حکم میں یہ یاد رکھیے کہ ایک عنوان ہوتا ہے عنوان اولی، ایک ہوتا ہے عنوان ثانوی. عنوان اولی کیا ہوتا ہے؟ عنوان اولی ہوتا ہے جو ابتدائی حکم ہے کسی بھی موضوع کا. مثال یہ کہ نماز پڑھنا واجب ہے اور نماز کی پہلی رکعت میں حمد کے بعد ایک مکمل سورہ پڑھنا واجب ہے، ٹھیک ہے، یہ حکم اولی ہے، ابتدائی حکم یہ ہے.
अब ये कि किसी शख्स को नमाज पढ़ने में मजबूरन उज़्र शरई था, उज़्र अक़ली था, माकूल वजह थी, ताखीर हो गई, बहुत देर हो गई, अब नमाज उसे पढ़नी है और नमाज का वक्त बहुत तंग हो गया है, अगर वो हमद के बाद सूरा भी पढ़ेगा तो नमाज क़ज़ा हो जाएगी, पूरे वक्त के अंदर नमाज नहीं हो पाएगी। तो अब उसे कहा गया कि सूरा ना पढ़िए, तकबीर के बाद अल्हम्द पढ़िए, रुकू में चले जाइए। ये शरीयत रहमत, शरीयत रहमत है। हम पढ़िए, बस तकबीर कही, हम पढ़िए, रुकू में चले जाएंगे, चूंकि वक्त कम है ना, आपको तीन मिनट में चार रकत पढ़नी है ना, क्योंकि तीन मिनट के बाद सूरज गुरूब हो जाएगा, इस तीन मिनट में चार रकत नमाज नहीं हो पाएगी। असर की नमाज पढ़नी है आपको, आप हमद पढ़िए, रुकू में चले जाएंगे। ये कौन सा हुक्म है? हुक्म है तानवी की, मिसाल दे रहा हूँ, और तकरीब जहन के लिए, ये मिसाल भी तकरीब जहन के लिए, हुक्म तानवी की मिसालें इसके इससे बढ़कर भी हैं। मसलन शराब पीना हराम है, कोई मुसाफिर कहीं सहरा में है, ऐसी जगह पर है कि जहाँ पानी मैसर नहीं है, शरबत मैसर नहीं है, कोई फ्रूट्स मैसर नहीं है, फल मैसर नहीं है, प्यास नहीं बुझा सकता, इधर उधर दौड़ धूप के कुछ हाथ नहीं आया, एक शराब की बोतल हाथ आ गई, और अगर वो एक घूंट शराब पी ले तो उसकी ज़िंदगी बच सकती है, और अगर न पिए तो मौत वाक़े हो सकती है। पहला हुक्म क्या है शराब के सिलसिले में? इब्तदाई हुक्म है शराब पीना हराम। अब इस हालत में हुक्म क्या है? एक घूंट शराब पीना वाजिब, हलाल नहीं, फर्ज, वाजिब, ताकि आपकी ज़िंदगी बच जाए। वाज़े, ये हुक्म थानवी है, हुक्म अव्वली नहीं है। इसी तरह मसलन दुश्मन खुदा, दुश्मन रसूल, दुश्मन आले रसूल से दुश्मनी रखना, नफरत करना और उससे तबर्रा का इजहार करना वाजिब है, वाजिब शरई है, किसी का दिल दुखाने के लिए नहीं, दिल दुखाने के लिए नहीं, चिढ़ाने के लिए नहीं, अल्लाह के दुश्मन से दिल में दुश्मनी रखना वाजिब है, रसूलुल्लाह के दुश्मन से दिल में दुश्मनी रखना वाजिब है, आले रसूल के खुले हुए दुश्मनों से दुश्मनी रखना वाजिब शरई है, और उसका इजहार करना भी बरमहल वाजिब है। लेकिन एक मौका ये कि दुश्मनों में घिरे हुए खड़े हैं, या ऐसा मजमा है जहाँ दुश्मन दोस्त सब मौजूद हैं, वहाँ गुफ्तगू करनी है, तो वहाँ आएगा हुक्म सानवी। हुक्म सानवी है कि यहाँ पर आप जिस तरह आपको इजहार करना चाहिए नहीं करेंगे, ताकि आपकी बात सब बैठकर सुन लें सुकून से, और वो फ़ज़ा पैदा हो, वो माहौल पैदा हो कि मारिफत अहले बैत लेकर उठें। जब मारिफत अहले बैत पैदा हो जाएगी तो वो ख़ुद उस मंजिल तक पहुँच जाएंगे, वो खुद उस मंजिल तक पहुंच जाएंगे कि अहले बैत के दुश्मन से बरात करेंगे। मौका और महल की बात होती है, बरात अपनी जगह है। उलमाए इस्लाम ने, उलमाए अहले सुन्नत वल जमात ने उन दीनियात की किताबों में दारुल उलूम देवबंद से छपी हैं, उनमें छः कलमे बुनियादी लिखे हुए हैं। पहला कलमा कलमे तैयबा है, दूसरा कलमा कलमे शहादत है, और इसी तरह छह कलमे हैं जिसमें छठा कलमा कलमे बराअत है, अल्लाह के दुश्मनों से, रसूल के दुश्मनों से और बुरों से और बुराइयों से बराअत का कलमा मौजूद है छह बुनियादी कलमों में से। तो ये मौजू इख्तिलाफी नहीं है सुन्नी और शिया के दरमियान, तबर्रा का मौजू इख्तिलाफी नहीं है, तबर्रा उनके छह बुनियादी कलमों में से एक कलमा है, यानी तौहीद से जो सफर शुरू होगा वो खत्म होगा ताहूत से बरात पर, और जो सफर ताहूत के से बरात तक न पहुंचे और उससे शुरू ना हो वो तौहीद तक भी तमाम नहीं हो सकता। बरात तो हुक्म अव्वली और हुक्म सानवी, कहा इब्तदाई हुक्म क्या है और फिर
मखसूस हालात, मखसूस शराइत, मखसूस कंडीशंस के तहत हुक्म क्या है, वाज़े है। यही सूरत हाल अमर बिल मारूफ व नहीं अनिल मुनकर की है। असलन तवल्ला और तबर्रा और अमर बिल मारूफ व नहीं अनिल मुनकर में जौहरी वहदत है। अल्लाह अल्लाह के रसूल अल्लाह के अहले बैत से मोहब्बत की दावत देना अमर बिल मारूफ है। उनके दुश्मनों से दूर रखना अमर बिल मारूफ है। उनकी दुश्मनी से बचाना नहीं अनिल मुनकर है। खुदा रसूल की दुश्मनी ना करो, अहले बैत रसूल की दुश्मनी ना करो, ये कहना नहीं अनिल मुनकर का मिसदाक है। बहरहाल अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर की पहली शर्त कि खुद इंसान को मारूफ और मुनकर का इल्म हो। दूसरी शर्त ये यकीन हो कि हमारी बात नतीजा खेज साबित होगी। तीसरी शर्त ये भी यकीन हो कि हमारे अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर करने से फितना पैदा नहीं होगा, खून रेजी नहीं हो जाएगी, आपस में इख्तिलाफ बढ़ नहीं जाएगा। गौर फरमाया आपने, इस तरह से अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर के मुतअद्दिद शराइत उलमा ने जिक्र फरमाए हैं। परवरदिगार हमें और आपको सबको तौफीक अता फरमाए कि हम मारूफ की शनाख्त पैदा कर सकें, मुनकर की शनाख्त पैदा कर सकें और अमर बिल मारूफ व नहीं अनिल मुनकर का फरीज़ा बहुस्न खूबी बहुस्न उसलूब अदा कर सकें। अमर बिल मारूफ व नहीं अनिल मुनकर का तज़किरा आ गया है तो एक रिवायत जहन में आई, उसका खुलासा अर्ज़ कर दूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद उस वक्त अपने ज़माने में असहाब के दरमियान कहा कि क्या हाल होगा उस वक्त तुम्हारा जब लोग अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर करना छोड़ देंगे। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मुआशरा तरबियत कर दिया था ना, उस मुआशरे की शान ही कुछ और थी। लोगों को हैरत हुई, या रसूलल्लाह क्या ऐसा ज़माना भी आएगा कि लोग अमर बिल मारूफ छोड़ देंगे, नहीं अनिल मुनकर छोड़ देंगे? हुजूर ने कहा इससे भी बदतर ज़माना आएगा। कहा वो क्या? कहा इससे भी बदतर ज़माना ये आएगा कि लोग अम्र बिल मारूफ के बजाय अम्र बिन नहीं, अम्र बिल मुनकर और नहीं बिल मारूफ करेंगे, मारूफ का हुक्म देंगे और मुनकर मुनकर का हुक्म देंगे, मारूफ से रोकेंगे। लोगों का या रसूलल्लाह ये जमाना भी आएगा? और इसी तरह आपने मुतअद्दिद मराहिल का तारुफ कराया। इस वक्त जो हम जिस दौर में ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, तकरीबन ये वो दौर है कि जब लोग मारूफ को मुनकर और मुनकर को मारूफ से बदल चुके हैं। ये एक मसला ख़त्म हुआ कि जो मसला इजमालन वो मसला ख़त्म कहाँ होता है, अभी इसकी तफसीलात बहुत है, लेकिन चूँकि मुसलसल इसरार था, ताकीद थी, इसलिए मैंने गुजारिश की। दूसरा मसला जो कल गालिबन आपका सवाल था ज़कात से मुतालिक, वो भी अर्ज़ कर दूँ। ज़कात फ़िक्ह जाफ़री में ज़रूरियात दीन में से है, ज़रूरियात दीन। ज़कात का मुनकर ख़ारिज अज़ दीन है, ज़कात न देने वाला खारिज अज़ दीन है, ज़रूरियात दीन में से, फ़िक्ह जाफ़री में। ज़कात समझा जाता है आमतौर पर, न जाने कहाँ से ये लोगों के दरमियान इश्तबाह पैदा हो गया कि फ़िक्ह जाफ़री में ज़कात नहीं है। ये एक गलत इल्ज़ाम है, एक इत्तेहाम है, एक गलत अफवाह है जो ज़बानों पर है। वो पाँच बुनियादी वाजिबात और अरकान शरीयत इस्लामी के जिन पर इस्लाम की बुनियाद रखी गई है, उनमें से एक ज़कात है।
بنی الاسلام علی خمس, اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پہ رکھی گئی ہے, ان میں سے ایک زکوٰۃ ہے. البتہ یہ زکوٰۃ واجب نو چیزوں پر واجب ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, زکوٰۃ واجب نو ہی چیزوں پر قرار دی تھی, گیہوں, جو, کھجور, کشمش, اونٹ, گائے, بھیڑ بکری, سکے دار سونا, سکے دار چاندی, غلات اربعہ, انعام ثلاثہ اور نقدین. نو چیزوں پر ہی زکوٰۃ واجب قرار دی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ایک فقیہ, ایک مجتہد کی مجبوری یہ ہوتی ہے کہ اس کے پاس جو صحیح السند حکم پیغمبر پہنچا ہے اس میں وہ کمی بیشی نہیں کر سکتا. اب ایک چیز باقی رہ جاتی ہے, مال تجارت. یہ ہمیشہ اختلافی موضوع رہا ہے فقہ فقہ جعفری کے درمیان. ہمارے اس عہد کے مرجع تقریر حضرت آیت اللہ العظمہ سیستانی, ان کا فتویٰ یہ ہے کہ مال تجارت پر بعض شرائط کے ساتھ بنابر احتیاط زکوٰۃ ادا کرنی چاہیے مال تجارت. اب وہ شرائط سن لیجئے. اب یہ شرط تو اپنی جگہ ہائی ہے کہ انسان عاقل ہو, بالغ ہو, مالک ہو. یہ تین دو شرطیں تو اکثر واجبات میں, بالغ ہو, عاقل ہو. جو بالغ نہیں ہے وہ مکلف نہیں, جو عاقل نہیں ہے وہ مکلف نہیں ہے. حالانکہ یہاں بھی تفصیل ہے, اگر واقعی ایک بالغ کے پاس, ایک نابالغ کے پاس, دس برس کا بچہ ہے اور اس کے پاس زمین ہے, وہ مالک ہے زمین کا, سینکڑوں بیگھا زمین ہے اس کے پاس, اس میں گیہوں جو بویا جاتا ہے, تو اس میں زکوٰۃ ہے یا نہیں؟ واضح ہے. بھیڑ بکریاں ہیں, گائے ہیں اس کے پاس, مالک ہے وہ, اس کے اوپر زکوٰۃ ہے یا نہیں؟ یہ کتب فقہ میں موجود ہے کہ اس کے ولی کے اوپر لازم ہے کہ وہ زکوٰۃ اس کی طرف سے ادا کرے. بعض چیزوں پہ زکوٰۃ ہے, بعض چیزوں پہ زکوٰۃ نہیں ہے. ایک شخص مجنون ہے, دیوانہ, بالغ ہے, مالک ہے, مگر عاقل نہیں ہے, دیوانہ ہے, اس پہ زکوٰۃ ہے یا نہیں؟ اس کا کوئی ولی ہوگا, کوئی گارجین ہوگا, کوئی سرپرست ہوگا, اس کی طرف سے تمام امور انجام دیتا ہوگا, اس کے اپنے احکام ہیں, اس کی تفصیلات ہیں. اب اس وقت میں صرف خلاصے کے طور پہ عرض کر رہا ہوں, بالغ اور عاقل یہ دو شرطیں تو اکثر واجبات میں, نماز سے لے کر, روزے سے لے کر, خمس و زکوٰۃ و جہاد و تمام واجبات. تیسری شرط ہے مالک ہونا. مالک ہونا بھی کون سا مالک؟ ایک ہوتا ہے ملکیت شخصی میں ہونا, ایک ہوتا ہے ملکیت نوعی. صرف مالک سن کے آپ حضرات سمجھے کہ مسئلہ حل. ملکیت کے کیا معنی ہے, مالک کی حیثیت کیا ہے؟ ایک ہوتا ہے مالک نوعی, ایک ہوتا ہے مالک شخصی. یہ مالک شخصی کیا ہے؟ کوئی زید ہے, اس نے کوئی چیز اپنے پیسے سے خریدی, وہ اس کا مالک ہے, وہ اس کی شخصی ملکیت ہے. کار خریدی, گھر خریدا, زمین خریدی, کچھ خریدی, سونا چاندی, خاک پتھر, جو کچھ بھی خرید, اس کے مالک. ایک ہوتا ہے مالک نوعی و ملکیت نوعیہ. یہ کیا ہے؟ جناب شاہ صاحب تشریف فرمائیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں نوازا ہے, انہوں نے ہزاروں کی تعداد میں گائیں خریدی اور وہ گائیں وقف کر دی غربائے مومنین کے لیے. وقف کے معنی ہے وہ چیز ان کی ملکیت سے نکل گئی,
और गुरबाए मोमिनीन के लिए वक्फ किया है, तो गुरबाए मोमिनीन सब के सब इसके मालिक हैं, ये उनकी मिल्क है, वो इसके मालिक है। मगर उनमें से कोई एक शख्स भी आकर किसी एक गाय पे हाथ रख के नहीं कह सकता कि ये मेरी है, मालिक है, शरान मालिक है, मगर मिल्कियत उसकी शख्सी नहीं है, नौई है, वाज़े है। तो ज़कात की पहली शर्त यह है कि मिल्कियत शख्सी मिल्कियत हो। दूसरी शर्त, माल तिजारत अगर है तो वो माल तिजारत भी वो माल हो जो उसने खुद खरीदा हो मुआवजा देकर। मसलन इर्स में कोई चीज़ मिली, वो उसकी मिल्कियत शख्सी में है, हदीये में कोई चीज़ मिली वो मिल्कियत शख्सी में नहीं, हमने कोई चीज़ ख़रीदी और वो मेरी शख्सियत में, और ख़रीदी इस नीयत से कि हम इससे तिजारत करेंगे, पहली शर्त। दूसरी शर्त ये कि बकदर निसाब हो, निसाब उसका वही है जो चांदी और सोने का निसाब है। तीसरी शर्त ये कि साल भर तक उसका ख़रीदार भी मुहैया और मौजूद हो, मयस्सर हो खरीदार, पूरे साल आपकी नीयत भी रही हो कि हम इससे मुनाफा हासिल करेंगे, अपने जाती तसरुफ में लाने की नीयत न की हो। अगर साल के अंदर अपने जाती तसरुफ में लाने की नीयत कर ली तो फिर उस पर ज़कात वाजिब नहीं होगी। अगर ये तमाम शर्तें मुहैया हैं किसी माल तिजारत में, तो फिर एक साल गुजर जाने के बाद और बकद्र निसाब होने की शर्त के साथ उस पर ज़कात अज़रुए फ़तवाए हज़रत आयतुल्लाह अल-उज़्मा सिस्तानी और बाज़ दूसरे और फ़ुक़हा के नुक्ते नज़र से उस पर ज़कात लाज़िम है, उसे ज़कात देनी चाहिए। एक सलावत पढ़ दीजिए मुहम्मद। देखिए, ये तो आपने दरमियान में इस मसला पूछा था तो मैंने मसला बयान कर दिया। अब एक दो जुमला में गुफ्तगू को आगे बढ़ा दूँ और इंशाल्लाह बाकी गुफ्तगू कर। सूरह मुबारक है अनकबूत के ताल्लुक से गुफ्तगू जिस आयत तक पहुँची है, कल इल्म इलाही और कुदरत इलाही वग़ैरह के हवाले से गुफ्तगू छिड़ गई थी और मैंने हज़रत अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब ذات گرامی کے حوالے سے عرض کیا کہ کس طریقے سے علم الہی یا قدرت الہی ظاہر ہوتا ہے۔ ہم تو اس دور میں زندگی بسر کر رہے ہیں اور طول تاریخ میں یہ ہوا ہے کہ فضائل کا بیان کرنا بھی ایک آزمائش رہی ہے اور فضائل کا سننا بھی ایک آزمائش رہی ہے، مصائب اہل بیت کا بیان کرنا بھی ایک آزمائش رہی ہے، مصائب اہل بیت کا سننا بھی ایک آزمائش رہی ہے، اور اس وقت بھی اس دور میں بھی ہے۔ अब जो एक सवाल भी था, किसी अज़ीज़ ने लिख कर सवाल भी दिया था और ये इस आयत से मुतालिक है भी, जिस पर थोड़ी गुफ्तगू हुई थी और थोड़ी अभी बाकी है। وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء، जिन लोगों ने कुफ्र इख्तियार किया वो उनसे कहते हैं, जिन्होंने हमारा रास्ता इख्तियार किया है उनसे कहते हैं कि तुम इनका रास्ता छोड़ दो, हमारी बात सुनो, तुम्हारा बोझ हम उठा लेंगे। माशाअल्लाह, तुम अहले बैत का रास्ता छोड़ दो, तुम मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रास्ता छोड़ दो, तुम्हारा बोझ हम उठा लेंगे। कुरान कहता है वमा हुम बिहामिलीन मिन खताया मिन शय, हरगिज़ हरगिज़ ये एक ज़रा सा भी किसी का बोझ उठाने वाले नहीं है। यहाँ पर मैंने इशारा किया था कि इसका सबब वजूदी है, हज़र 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 होशियार। ये मज़मून मुकर्रर करने का और तफसील से शरह बस्त के साथ बयान करने का मज़मून है, जिस इस वक्त फिर इशारे के से ज़्यादा मुमकिन नहीं है।
कि अमल एक जिंदा हकीकत है जो अपने आमिल से जुदा नहीं हो सकता। ये जो मैं गुफ्तगू कर रहा हूँ ये मेरा एक अमल है और ये मेरी ज़ात के साथ वाबस्ता रहेगा हमेशा हमेशा। ये मेरी ज़बान से निकले हुए अल्फाज मेरे सामने हुज्जत बन के आएंगे। तुमने ये कहा था, तुम्हारी वजह से दूसरों को हिदायत मिली, या नऊज़ु बिल्लाह अगर किसी को इश्तबा तुम्हारी वजह से वो शख्स गुमराह हो गया, ये मेरी तकरीर मेरे गले में हमेशा रहेगी, मेरी तहरीर मेरे साथ हमेशा रहेगी, मेरी मुस्कुराहटें मेरी नफ़रतें। कभी कभी एक मुस्कुरा, आप हजरात को तजर्बा हो या ना हो, मुझे ज़ाती तौर पे तजर्बा, किसी शख्स की बेजा मुस्कुराहट से जो तासुर मिलता है, या किसी शख्स के तेवर से, लहजे से, रुख से, अंदाज से, अदा से जो असरात मुरतब होते हैं वो भी काउंट होते हैं। मैंने एक बुजुर्गवार से एक सवाल किया, बहुत बुजुर्ग आलिम थे, बहुत बुजुर्ग आलिम थे। मैंने एक सवाल किया, उन्होंने जवाब देते हुए जो वो हंस पड़े तो उनकी उस हंसी से उनका जवाब मेरे लिए मुश्तबा हो गया। बरसों वो दिल में एक गिरह सी रही। फिर मैंने एक मर्तबा उन्हें पकड़ा, मैंने वही सवाल किया। जब उन्होंने जवाब दिया तो मैंने कहा आज का जवाब उस दिन के जवाब से मुख्तलिफ है। आज आप जो जवाब दे रहे हैं, मैंने इससे पहले बरसों पहले आपसे सवाल किया था और आपने कुछ और जवाब दिया था और आप हंस दिए थे, और इस पूरे अरसे वो उस हंसी ने मुझे बेचैन रखा। आपका जुमला आपकी हंसी ने बेमानी कर दिया था और वो आज साबित हो गया कि आपने बेमानी जवाब दिया था। तवज्जो, मैं अपना जाती तजर्बा अर्ज कर रहा हूँ आपसे। हंसी, मुस्कुराहट, गुफ्तगू, मिजाह, संजीदा अंदाज, हर चीज, यहाँ तक के जहन में गुजरने वाले ख्यालात और दिल में छुपी हुई नीयतें, हर चीज मीजान हक में तौली जाएगी। हर चीज आसान नहीं है, कयामत का मरहला आसान नहीं है, आखिरत का मरहला आसान नहीं है, हुजूर हक में हाजिरी गाफिल ना रहे, किसी धोखे में ना रहे, किसी फरेब में ना रहे, हरगिज आसान नहीं, हरगिज आसान नहीं। अगर खुदा न खास्ता शफाअत मुहम्मद व आले मुहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दायरे में नहीं आए तो नजात की कोई सबील नहीं है, कोई सबील नहीं है। और उनके शफाअत के दायरे में आने के लिए भी जो कुछ करना चाहिए क्या हम वो कर रहे हैं, या अपनी अपनी अनानियतों में मस्त हैं? बादाए मारिफत के बजाय बादाए अना पी रखी है सबने, सरशार बादाए अना है, होना चाहिए सरशार बादाए अलस्त है। बहुत सख्त मरहला है। अगर वो अमाल भी साथ में नहीं है कि जो हमें मुस्तहिक शफाअत बना सके, मुस्तहिक नजात बनना तो मुमकिन ही नहीं, भूल जाइए। कोई ये चाहे कि अपने जोर बाजू से, अपने पसीने से, अपनी रियाजत से, अपनी इबादत से, अपनी नमाजों से, अपने रोज़ों से, अपनी ज़कात और खौस और जिहाद और हज से जन्नत का ख़रीदार बन जाएगा, मुश्तरी बन जाएगा। ख़्वाबस्त व ख़यालस्त व मुहालस्त व जुनून, अल्लाह की बंदगी का हक अदा नहीं हो सकता। उसके असबाब, कुछ ऐसी पूंजी साथ में, कुछ ऐसा सरमाया कि मुस्तहिक लुत्फ व करम मोहम्मद व आले मोहम्मद हो जाए। कुछ ऐसा, उसमें भी शरायत है, यानी विलायत एक निज़ाम है। विलायत सिर्फ एक कलिमा अदा कर देने का नाम नहीं है।
विलायत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम एक निज़ाम का नाम है। विलायत कबूल करने के मानी उस निज़ाम को फॉलो करना है। इसीलिए पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के पास एक शख्स आया और उसने हुजूर की कुछ खिदमत भी की, थोड़ी देर हुजूर की खिदमत की, हुजूर की मदद की, कोई वज़न उठाना था, कोई बोझ उठाना था, उसने हुजूर के लिए वो काम किया। और उसके बाद उसके दिल में ये बात आई कि रसूल पाक हमसे खुश तो हो गए होंगे इस वक्त। तो कहा, या रसूल अल्लाह, बस आखिरत में मेरी शफ़ात ज़रूर कीजिएगा। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने संजीदा होकर सर झुका लिया और उसके बाद उससे कहा कि मेरी मदद करो कि मैं तुम्हारी शफ़ात कर सकूं, अपने सजदों से मेरी मदद करो। कसरत सुजूद से मेरी मदद करो कि मैं तुम्हारी शफ़ात कर सकूं। तवज्जो है, मेरी मदद करो कि मैं तुम्हारी शफ़ात कर सकूं। परवरदिगार हमें और आपको सबको वो अमाल बजा लाने की तौफीक अता फरमाए कि हम मोहम्मद और आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की शफ़ात के मुस्तहिक बन जाएं, उनके लुत्फ़ करम के मुस्तहिक बन जाएं। परवरदिगार अपने वली आखिर को इज़्ने ज़ुहूर अता फरमाए और उनके हाथों से अपनी रहमत और राफत और अदालत और विलायत का परचम लहराए। اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه مرضك وتمتعه فيها طويلا برحمتك.